خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ آپ کی محبتوں اور چاہتوں کے ساتھ لیاقت نواز ملک آج کا تبصرہ میں حاضر خدمت ہے۔ آج ہماری مہمان امید انٹرنیشنل کی عائشہ ارشد صاحبہ ہیں، ان سے کچھ بات چیت کریں گے۔ خواتین و حضرات، آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کا تبصرہ جو ہے خالصتاً ایک سیاسی جو ہم تجزیے دیتے ہیں، لیکن میرے کچھ دوستوں نے یہ مشورہ دیا اور میں نے خود بھی یہ سوچا کہ ہمارے جو معاشرتی اور سماجی جو مسائل ہیں، یہاں میں کینیڈا میں رہتے ہوئے ہمارے خاندانوں میں، ہمارے بچوں میں، ہمارے بزرگوں میں، ہمارے دوستوں میں، تو ان پر بھی بات کر لی جائے۔ اور اگر کوئی جو ایسی نان پروفیٹیبل آرگنائزیشنز ہیں، ان کے لوگوں کو بلایا جائے، ان کو دیکھا جائے کہ وہ جب لوگوں میں جاتے ہیں تو وہ کس کس قسم کے مسائل ہوتے ہیں اور یہ اس کو حل کرنے میں کیا کام کرتے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے سیاسی پروگرام بھی ہوں اور ہمارے سماجی پروگرام بھی ہوں، اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ تو عائشہ ارشد کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ عائشہ ارشد، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہت خوشی ہوئی آپ یہاں پہ تشریف لائیں۔ آپ کی جو آرگنائزیشن ہے، یہ کتنے سال سے چل رہی ہے؟ امید انٹرنیشنل 2007 سپٹمبر میں ہم نے رجسٹر کرائی تھی۔ ود ہمارا ہے ناٹ فار پروفٹ آرگنائزیشن اور چیریٹیبل اسٹیٹس کے ساتھ۔ اچھا، یہ ناٹ پروفٹیبل آرگنائزیشن جی اور نان پروفٹیبل آرگنائزیشن میں کیا فرق ہے؟ جی، یہ ناٹ فار پروفٹ آرگنائزیشن ہے، این پی او، این جی او نہیں ہے۔ اچھا، نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز وہ ہوتی ہیں جس کے اندر جو بھی پیسے اس کے فنڈز وغیرہ میں ملتے ہیں وہ آپ ادر دین بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، ادر دین دا پروجیکٹس۔ لیکن جو ناٹ فار پروفٹ آرگنائزیشن ہوتی ہے، اس کے اندر جو بھی فنڈز آپ کو ملتے ہیں یا ڈونیشنز آپ کو ملتے ہیں، وہ ہر صورت آپ نے اپنی آرگنائزیشن کے اندر کسی ڈفرینٹ پروجیکٹ میں لگانے ہیں، وہ آپ نکال نہیں سکتے۔ وہ اسی کے پیسے ہوتے ہیں، وہ سماج کے لیے ہوتے ہیں۔ لائک کمیونٹی میں ورک کریں تو کمیونٹی ورک پر ہی ان کو اسپینڈ کرنا ہے۔ اچھا، 2007 سے آپ نے یہ امید انٹرنیشنل اسٹارٹ کیا؟ جی۔ تو 2007 سے لے کر 2020 تک ایک لمبا سفر ہے۔ 13 سال ہو گئے جی۔ اور 13 سال میں آپ نے یہ ٹورانٹو میں جی ٹی اے میں کام کیا موسٹلی جی، اور اس میں آپ نے کون کون سی ایسی چیزیں دیکھی کہ آپ نے دیکھا کہ یہ جو مسائل ہیں ہماری کمیونٹی میں، کمیونٹی کے آپ نے مسائل دیکھے جی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کون سے مسائل سب سے زیادہ ہماری کمیونٹی میں درپیش ہیں؟ مسائل تو جو جس کو بھی ہم حل نہیں کر سکتے اس کو ہم مسئلہ بنا لیتے ہیں جی جی۔ لیکن جو مسائل یہاں پر نظر آ رہے ہیں، ہم لوگوں نے بیسیکلی جب آرگنائزیشن رجسٹر کی تھی تو ہم نے امیگرنٹس کے ساتھ کام کرنے کے لیے انٹرنیشنل جو ہمارے ڈیزاسٹرز وغیرہ پروگرام ہوتے ہیں، جیسے کوئی فلڈز آ گئے ہیں، جیسے آج کل اب کرونا وائرس ہے، اگر یہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں پھیلتا ہے تو ہم لوگ آتھرائز ہیں کہ ہم اس پر بھی کام کر سکتے ہیں، کوئی بھی انٹرنیشنل ڈیزاسٹرز ہوتے ہیں۔ اور تیسرا، ہم نے سینئرز کے لیے کام کرنے کی کوشش کی تھی یہاں پر، اور سینئرز کے لیے تو میں الحمدللہ ابھی بھی کام کر رہی ہوں۔ نہیں، بچوں کے لیے جو یہاں پہ جو دیکھیں نا، یہاں پہ اب نوجوانوں میں خودکشیاں اور ڈپریشن اور والدین کے ساتھ چپکلش، اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں، اور گھر چھوڑ کے جانا بچوں کا، تو اس پہ بھی کوئی آپ کی نظر ہے؟ سر، اصل میں جب ہم سینئرز کے ساتھ کام کر رہے ہیں نا، تو وہ سینئرز جو تھے وہ کبھی بچے بھی تھے، پھر وہ بڑے بھی ہوئے، پھر انہوں نے اپنی کمیونٹی میں ورک بھی کیا، اور اس کے بعد پھر وہ ایک ایسی سٹیج پہ آئے کہ ان کے جو بچے تھے وہ ان کے ساتھ بھی رہے اور ان کو چھوڑ کے بھی چلے گئے۔ نہیں نہیں، وہ ہم لوگ جن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ ہمیں یہ جو آپ کے پرابلمز آپ بتا رہے ہیں کہ بچوں کے ساتھ پرابلمز ہیں یا بڑوں کے ساتھ پرابلمز ہیں یا لڑکیوں کے ساتھ پرابلمز ہیں یا خودکشیاں ہو رہی ہیں، جتنا بہتر ہمیں اب اس وقت یہ بات سینئرز بتا سکتے ہیں کوئی بھی نہیں بتا سکتا۔ نہیں، وہ بتا سکتا ہے، لیکن اگر آپ سے دیکھیں، جیسے ہمارے پروگرام دیکھ رہے ہیں لوگ جی، اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ عائشہ ارشد صاحبہ یہاں بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کی ایک آرگنائزیشن ہے، اور آپ کے پاس کوئی لوگ اگر آتے ہیں تو آپ دیکھیں، آپ نے کہا کہ سینئر کے ساتھ، تو میں سمجھتا ہوں کہ سینئر کے ساتھ بھی آپ کا ہونا چاہیے، لیکن جو ہمارے آئندہ آنے والی نسل ہے اس میں بہت لوگوں میں، بچوں میں ڈپریشن جی، اور ماں باپ کے، دیکھیں جب میں پاکستان سے آتا ہوں اور میں یہاں پہ آتا ہوں اور یہاں میرے بچے ہوتے ہیں، اور جب بچے بڑے ہوتے ہیں تو ان کے اپنے
طریقہ کار ہیں، اپنے مسائل ہیں، اپنا رہن سہن ہے جی. تو میں چاہتا ہوں نہیں، جس طرح میں پاکستان میں رہتا تھا اپنے ماں باپ کے ساتھ یا مطلب اپنی خاندان کے ساتھ، میں چاہتا ہوں کہ میرا بچہ بھی اسی طرح رہے. تو دو جنریشنز کا گیپ آتا ہے، اس گیپ کو ختم کرنے کے لیے آپ کی آرگنائزیشن جو ہے، اگر آپ کے پاس کوئی لوگ آتے ہیں تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ سر، سب سے پہلی بات تو میں آپ کو یہی بتانا چاہتی ہوں، جب امیگرینٹس یہاں پر آتے ہیں تو وہ کچھ اور سوچ کر آتے ہیں کہ یہاں پر جیسے ہی آئیں گے ان کو جاب مل جائے گی، ان کے پاس پیسے ہوں گے، وہ اپنے بچوں کو ٹائم دے سکتے ہیں. سب سے پہلے جو سپلٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ماں اور باپ دونوں کو کام کرنا پڑتا ہے. جی جی. بچہ جب 3 بجے واپس آتا ہے گھر تو اس کے پیرنٹس گھر پر نہیں ہوتے، کھانا بنا پڑا ہوتا ہے لیکن وہ کبھی بھی کھانا نہیں کھاتا کیونکہ اس کے پیرنٹس نہیں ہیں. جیسے وہ پاکستان میں دیکھ رہا تھا یا کسی بھی ایسی کنٹری میں دیکھ رہا تھا جہاں پہ ماں پہلے گھر پر ہوتی ہے، اب ماں گھر پر نہیں تھی. جب ماں گھر پر نہیں ہے تو بچہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے نا. ہمارے زمانے میں ہمارے پاس ٹی وی کی اتنی ایکسیس نہیں ہوتی تھی، اب تو فون کے اندر ہر دنیا کی چیز ہے، بچہ آرام سے بیٹھا اپنے فون پہ لگا ہے. جیسے ہی یہ عادت ڈیولپ ہونا شروع ہوتی ہے، بچے جو ہیں وہ آئسولیٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ان کے نیٹ پر بہت زیادہ فرینڈز ہوتے ہیں، آپ کو فرینڈز ویسے نظر نہیں آتے. پیرنٹس جب گھر واپس آتے ہیں وہ اتنے تھکے ہوئے ہوتے ہیں، ماں نے آتے ہی اپنے کچن میں کام کرنا ہوتا ہے، ماں نے اپنی پوری ڈیوٹی دینی ہوتی ہے، اور وہ بچے کو دیکھ رہی ہے کہ بچہ بڑے آرام سے بیٹھا ہے، بڑی خوش ہوتی ہے کہ بچہ آرام سے بیٹھا ہے، کچھ بھی نہیں کہہ رہا. 2 منٹ اس کے پاس جاتی ہے، پوچھتی ہے ہوم ورک کیسا کیا ہے، اسکول میں کیا ہوا ہے، مطلب ہارڈلی 5 سے 10 منٹ یا 15 منٹ بچے سے کنورسیشن ہوتی ہے، جس میں بچہ پھر بھی فون پر لگا ہوا ہے اور وہ بتاتا ہے اپنی ماں کو اور باپ کو بھی، اور وہ بتاتے ہیں کہ دیکھیں بالکل خوش ہے. اور 9:30 ہوتے ہیں، ان کو بیڈ میں ڈال دیا جاتا ہے اور وہ سو جاتے ہیں، اور صبح سے وہ روٹین دوبارہ شروع ہو جاتی ہے. یہاں پر بات آتی ہے کہ ہمارے بہت سارے پاکستانی پیرنٹس میں نے دیکھے ہیں جن کے ساتھ ان کے والدین بھی نہیں ساتھ رہ رہے، اس سے بچے پر بالکل نظر نہیں ہے، کسی کی بھی بچے پر بالکل نظر نہیں ہے. بچے کی جب رپورٹ آتی ہے اس وقت دونوں پیرنٹس جو ہیں وہ بہت زیادہ شاک ہو جاتے ہیں. وہ یہ بتاتے ہیں بچے کو کہ ہم اتنا کام کرتے ہیں تمہارے لیے اور تمہارا رزلٹ پھر بھی اچھا نہیں آیا. آپ یہ بات سمجھ رہے ہیں نا کہ اس بچے کو جب ہم ٹائم ہی نہیں دے رہے اور پھر ہم ایکسپیکٹ یہ کریں کہ جو ہم کام کرتے ہیں اس کی وجہ سے بچہ جو ہے وہ اچھا رزلٹ لے کر آئے، جبکہ ہم جو کام کر رہے ہیں وہ پیسے کے لیے کام کر رہے ہیں، وہ ان کو آسائشیں دینے کے لیے کام کر رہے ہیں، ہم ان کے ذہن کے لیے کام نہیں کر رہے، ہم ان کی جسمانی نشو و نما کر رہے ہیں لیکن ہم ان کی ذہنی جو نشو و نما ہے وہ نہیں کر رہے. ہم ان کو صرف یہ دکھا رہے ہیں کہ یہاں پر ہم ایک سائیکل ہے جس کے اوپر ہم چڑھے ہوئے ہیں، اور ٹریڈ مل پر میں ہمیشہ لوگوں کو یہی کہتی ہوں کہ ہم اس وقت ٹریڈ مل پر چڑھ کے 3000 کلومیٹر یا 5000 کلومیٹر سفر طے کر رہے ہیں کہ ہم کہیں پہنچیں گے. ہم کہیں نہیں پہنچیں گے، ہم ٹریڈ مل پر ہی رہ جائیں گے. کیونکہ آپ اپنے بچوں کو وہ چیز نہیں دے رہے جو ہمیں ہمارے پیرنٹس سے ملی تھی. میں آج بھی پاکستان جاؤں اور میں اپنی امی کے دروازہ کھولوں، میری مدر نظر نہ آئے تو ہم اتنا شور مچاتے ہیں، امی آپ نہیں ہیں، آپ کہاں ہیں، آپ کہاں ہیں، آپ کہاں ہیں، جبکہ ہم کبھی اپنے بچوں کے لیے اس طرح حاضر ہوئے ہی نہیں گھر پر. لیکن عائشہ، بات یہ ہے کہ میں آپ نے بات کی، بعض ایسی بھی مثالیں ہیں جو آپ بتا رہی ہیں، بعض ایسی مثالیں بھی ہیں جو میں نام تو نہیں لوں گا، کہ ہمارے ایک دوست، ان کے 2 بچے اور بڑے اچھی پوزیشنز پہ اب کام کر رہے ہیں، تو مجھے یاد ہے کہ جب وہ بچے پڑھ رہے ہوتے تھے اپنے کمروں میں تو یہ اپنے ہاتھ سے کھانا بنا کے ان کے کمروں میں لے کے جاتے تھے کہ یہ بچوں کا جو پڑھنا ہے یہ ڈسٹرب نہ ہو. جی بالکل. تو مجھے ایک دفعہ یہ اولڈ ایج سے مجھے فون آیا، جو یہ گھر ہوتے ہیں جی، تو ان صاحب کا کہ میرے بچوں نے مجھے یہاں پہ چھوڑ دیا ہے. تو میں نے ان کے بچے کو فون کیا اور میں نے کہا کہ یار یہ آپ نے اپنے باپ، تو نے کہا کہ انکل آئی ہیو ڈن انف، سو آئی ایم ٹائرڈ، یو نو مائی وائف از ورکنگ اینڈ آئی ایم ورکنگ، جو بہانے ہوتے ہیں. تو میں سوچ رہا تھا کہ یار جو آپ نے بات کی، جو ماں باپ ٹائم نہیں دیتے، اور جس شخص کی میں بات کر رہا ہوں وہ اپنے بچوں کے لیے ہر وقت تیار رہتا تھا اور وہ اپنے بچوں کو کسی تکلیف میں نہیں رکھتا تھا. اس آدمی کا یہ انجام ہوا کہ وہ ابھی اولڈ ایج ریٹائرمنٹ ہوم میں بیٹھا ہوا ہے. تو ایسے مسائل بھی ہیں. سر میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ جب، کیونکہ میں بھی امیگرینٹ ہی ہوں
यहाँ पर आए जब हम 2005 में, तो उस वक्त आते हुए शाहीन अतीकुर्रहमान जो थी वो हेड होती थी उस वक्त के साथ में काम कर रही थी वहाँ पर, आपको पता है वो कितनी मंजीवी खातून है। जी जी। तो उन्होंने कहा आयशा डरना मत अब किसी बात से। जी जी जी। तो मैंने उनको पूछा, मैंने कहा मैडम इस तरह क्यों कहा आपने, कहती हैं कि देखो आयशा जब आप पानी में मछली के बच्चे को छोड़ते हैं और आप फिर ये कहते हैं कि वो गीला ना हो, आप अपने बच्चों को ऐसे मुल्क में लेके जा रहे हो जहाँ पे उनके सरपरस्त जो हैं वो सिर्फ काम करेंगे और बच्चे उस माहौल में नहीं, क्या वो अडॉप्ट नहीं करेंगे वो वाला माहौल? तो फिर आप डरना मत, अब आप फिक्र ना करना इस बात की कि आपके बच्चे क्या बनेंगे, उन्होंने क्या सीखा है जी, वो MD भी कर जाएंगे यहाँ पर, लॉयर्स भी बन जाएंगे, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स भी बन जाएंगे। अगर वो पेरेंट्स को टाइम नहीं दे रहे तो फिर आपका माशरा भी तो बहुत ज्यादा है ना, 8 घंटे तो बच्चा स्कूल में रहता है। अभी हम ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक पर वापस आते हैं, यहीं से सिलसिला शुरू करते हैं। खातिन हजरात हमारे साथ रहिएगा, हमें फीडबैक जरूर दीजिएगा। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं और आयशा अरशद के साथ बातचीत शुरू करते हैं। बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे। एक मरतबा फिर आयशा अरशद साहबा के साथ। जी आयशा, बात ये हो रही है कि जैसे हमने आपने बताया कि सीनियर्स के मुतल्लिक और मैंने वो एक बात कर दी, एक दूसरा मसला मैंने ये देखा है कि कुछ माएँ जो हैं वो अपनी अंग्रेज़ी तेज़ करने के लिए वो बच्चों के साथ इंग्लिश बोलती हैं, बाहर नहीं बोलती इसलिए कि मुझ तक गलत बोले तो वो जी जी। तो अपनी इंग्लिश सही करने के लिए। मेरी जो छोटी बेटी है उसने बड़े बच्चों को तो उर्दू, मैंने काफ़ी अच्छी उनकी उर्दू है, तो ये छोटी बेटी मेरी बेटी जो ज़िद्दी है तो उसने कोशिश की माँ के साथ कि इंग्लिश जो है वो बोले, तो मुझे मेरी वाइफ ने कहा कि ये तंग बहुत करती है, ये इंग्लिश में बात करती है। तो मैंने कहा कि जब इंग्लिश में ये बात करे तुमसे, कुछ चीज़ मांगे, तुम कहो मुझे समझ ही नहीं आ रही, भूखी पड़ी रहे, भूख से जो करती रहे बिलकती रहे, लेकिन आपने इसकी इंग्लिश में, आपको उर्दू में बात करो, मुझे जो समझ आए मैं तुम्हें दूंगी। तो माशाल्लाह उसके साथ ऐसे हुआ कि एक महीने के अंदर अंदर उसने वो अपनी डगर पर आ गई। तो हमारे बाद लोगों में ये होता है कि एक गैप जो आता है ना, वो लैंग्वेज गैप भी आ जाता है। ठीक है, तो अब आप क्या कहती हैं कि जो पेरेंट्स हैं उनको अपनी जबान जो है, मादरी जबान जो है, पंजाबी है, पश्तो है, उर्दू है, ये मतलब सिखानी चाहिए, क्या कहती हैं? बिल्कुल सिखानी चाहिए सर, ये बड़ी मुझे लगती है बात, अगर आपके साथ मैं शेयर करती हूँ बल्कि सबके साथ शेयर करती हूँ कि हम पाकिस्तान से हूँ, मैं पंजाब से हूँ, जी जी जी, लेकिन हमारे पेरेंट्स ने हमें इंग्लिश स्कूल में डाला और हमसे उर्दू बुलवाई, पंजाबी में सिर्फ डांट पड़ती थी हम, जी जी जी, और जब मैं यहाँ पर आई जी, जो गाली है ना वो पंजाबी में बिल्कुल, मतलब डांट हमेशा पंजाबी में पड़ती थी, लेकिन अलाउड नहीं थे हम कि हम उर्दू बोलें, और इंग्लिश स्कूल में पढ़ते हैं तो हमारी थिंकिंग जो थी वो हमें इस तरह ट्रेन किया गया कि हम इंग्लिश में ही सोचते हैं तो ही हम लिख सकते हैं, हम उर्दू में बात जरूर करते हैं लेकिन जब आप मुझे कहेंगे कि आप कुछ लिख के दें तो मैं इंग्लिश में लिखूंगी। अभी देखें ये हमें पाकिस्तान में ही सिखाया गया था, तो वहाँ पर भी हमें ये चीज़ बताई गई थी कि इंग्लिश की जो है बड़ी अहमियत है, हमें उर्दू की अहमियत बताई गई कि कौमी ज़ुबान है, पंजाबी नहीं सिखाई गई, हालांकि पंजाबी एक इतनी प्यारी लैंग्वेज है, वो मैंने यहाँ आके सिखों से सीखी, उनके साथ मैं पंजाबी फ्लुएंट बोलती हूँ, अब वैसे नहीं बोल सकती, मुश्किल हो जाती है। तो जब हम कैनेडा आ गए और कैनेडा हम पाकिस्तान से आए या इंडिया से आए तो हमारी साइकी तो वही है ना, हम यहाँ पर हमने जो हमारे ओरिजिनल और इंटरनल कॉम्प्लेक्सेस हैं ना सर, वो ख़त्म नहीं होते, अब हम अपनी आइडेंटिटी को उस तरह ले नहीं रहे जिस तरह हमारी आइडेंटिटी जो है, हम पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं, हम इतने लायक लोग हैं, हम अपनी मेहनत से कनाडा आए हैं, हमने सब कुछ किया, लेकिन अगर हमारे कॉम्प्लेक्सेस ही ख़त्म नहीं होंगे हम फिर भी यही बात बताएंगे कि अंग्रेज़ी बोलने वाला इंसान सबसे अच्छा है, उर्दू बोलने वाला या पंजाबी बोलने वाला इंसान अच्छा नहीं है, बलोची या सिंधी, तो ये हमारा इंटरनल कॉम्प्लेक्स है। देखिए हमारे एक अजीज़ हैं तारिक अली, आपने नाम सुना होगा, बड़े बहुत बड़े एक्टिविस्ट हैं तारिक अली, ह्यूमन राइट्स के बड़े, उन्होंने मिलियन मार्च भी किए हैं इराक की जंग के खिलाफ, उनको दो जबानें आती हैं जी, एक इंग्लिश, इंग्लिश के वो राइटर हैं, इंग्लैंड में उन्होंने ड्रामे लिखते हैं, उनकी बुक्स हैं, और दूसरी हिंद को, दो जबानें उनको आती हैं। देखें आप बिल्कुल, हालांकि उनकी पूरी उम्र जो है वो इंग्लैंड में, वो मज़हर अली खान
जो एडिटर थे पाकिस्तान टाइम्स के, उनके बेटे हैं। अच्छा, मदर अली खान के, उनकी ताहिरा जो है, ये सरदार शौकत हयात के जो हैं भांजे, ये तारिक अली। तो मैं कहता हूँ ज़बान जो है ना, अब हमारे जो बच्चे जाते हैं पाकिस्तान, तो उनके जो रिश्तेदार हैं हमारे, उनके साथ अगर वो इंग्लिश ही बोलेंगे तो वो इंजॉय नहीं कर सकते। बिल्कुल, वो कॉम्प्लेक्स नहीं ना डालना चाहिए, बताना चाहिए कि भाई हम एक आज़ाद मुल्क के आज़ाद शहरी हैं, हम कनाडा आए हैं, हमने इंग्लिश बोलनी है, इंग्लिश हमारी ज़रूरत की ज़बान है। मैं तो हमेशा यही कहूँगी कि हर चीज़ इंग्लिश में, इसलिए आपको प्रॉपर इंग्लिश आनी चाहिए, लेकिन जो हमारी अपनी ज़ुबान है, उर्दू या पंजाबी या बलोची, वो हर सूरत सीखनी चाहिए, वो बोलनी चाहिए, उसमें कॉम्प्लेक्स ना डालें, ना बच्चे को बताएं कि यही तुम्हारी शिनाख्त है, आप बदल नहीं सकते, आप वो आधा तीधर आधा बटेर कभी नहीं बनेगा। इंसान जो पाकिस्तान से इंडिया से आया है वो कैनेडियन, हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारी दोहरी शोरियत है, हम कैनेडियन हैं, लेकिन हम पाकिस्तान या कहीं से भी बिलोंग करते, उसको सर हम कभी नहीं छोड़ सकते और ना ही कभी वो हमसे हटेगी। अच्छा, ये आयशा आपने चूँकि सीनियर्स के साथ ज़्यादा काम किया है, तो ये ऑन द होल एक आपने देखा कि कितने अरसे से 2007 से लेके 2020 तक 13 साल में कौन से मसाइल हैं जो हमारे बुज़ुर्गों को दरपेश हैं? आप एक एक होते एक इतने मसाइल हैं कि ये जो है ना इतने ज़्यादा ज़्यादा है, इसके 50% ये मसाइल हैं, 20% ये हैं, 10% ये हैं, तो आपके जो आपने उम्मीद इंटरनेशनल में देखा कि कौन से मसाइल हैं जो बहुत से ज़्यादा हैं? सबसे पहली बात तो ये कि जब हम लोग अब सीनियर्स के साथ काम कर रहे हैं, तो जो सीनियर्स का मसला है वो ये है कि जो बच्चे होते हैं या जो एडल्ट्स हैं वो अडॉप्ट कर लेते हैं लाइफ को, उसमें चेंजेस अडॉप्ट करते हैं, सीनियर्स थोड़ा सा जो हैं वो चेंजेस को अडॉप्ट नहीं करना पसंद करते। अब जैसे उनके अपने बच्चे, जैसे आपके अपने बच्चे, आप उन्हें डांटते हैं, लेकिन अगर बहू आती है तो आप उसको भी थोड़ा बहुत डांटते हैं, तो अगर आपके घर में कोई मेहमान भी आता है तो हम थोड़ी सी अपनी आदत को चेंज कर लेते हैं कि भाई हमारे मेहमान आए हैं, थोड़ी देर के लिए आप खामोश हो जाएं या आप सीख लें। थोड़ा सा मैंने देखा है कि सीनियर्स को इश्यूज जो आ रहे हैं, घरों में नहीं रह रहे वो लोग, साथ नहीं रह रहे या कोई प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, तो वो थोड़ा सा अडॉप्टेबिलिटी है कि सीनियर्स जो हैं वो अपने एटीट्यूड को उतना ही उन्होंने रिजिड रखा हुआ है, जितना मतलब उन्हें अगर वो थोड़ा सा उसमें फ्लेक्सिबिलिटी लेके आएंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह सब चीज़ें सही होती हैं, क्योंकि बच्चे जो यहाँ के हैं वो इतने गलत बच्चे नहीं हैं, अच्छे बच्चे हैं, कहना भी सुनते हैं, आके बैठते भी हैं, लेकिन वो भी साहिर उसी तरह बिजी हैं जैसे सीनियर खुद बिजी थे। अगर आज मैं अपने बच्चों को टाइम नहीं दे रही और अब मैं 20 साल के बाद अपने बेटे को कहती हूँ मेरे पास ही बैठे रहो, तो वो तो सर मेरे पास नहीं बैठेगा, वो भी उतना ही काम कर रहा होगा जितना मैं आज काम कर रही हूँ। बिल्कुल, तो मुझे अडॉप्ट करनी चाहिए ना, ये बात मुझे बिल्कुल गिव एंड टेक करना चाहिए, एहसास करना चाहिए। थोड़ा सा सीनियर्स के अंदर मैं ये चीज देख रही थी, लेकिन सीनियर्स जो है वो आप समझते हैं कि आप कहने का मतलब ये है कि जो प्रॉब्लम सीनियर्स को है वो सीनियर जो हैं वो खुद जिम्मेदार हैं, थोड़े से जिम्मेदारी उनके ऊपर इसलिए जाती है कि जिस वक्त वो खुद बिजी थे उन्होंने बच्चों को उतना टाइम नहीं दिया था, बच्चों ने वही चीज़ सीख ली है, अब बच्चों के पास टाइम नहीं है, तो सीनियर्स को इस चीज़ को तो सामने समझना चाहिए ना कि यही तो आपने उनको लाइफ पैटर्न दिया है, तो वो इसी लाइफ पैटर्न पे तो वो बच्चे चल रहे हैं, तो अब आप ही सोच समझ जाएं, बच्चों ने तो उसी तरह काम करना है, उन्होंने माँ बाप को काम करते देखा है, वो अब माँ बाप को काम करते जब देखेंगे तो वो तो वही फीडबैक देंगे ना सर जो उन्होंने देखा है। सिंपल सी बात है। अच्छा, फिर जो सीनियर्स हैं उनके भी कोई पेरेंट्स उनके साथ नहीं रहते थे, जब उनके पेरेंट्स उनके साथ नहीं रहते थे और वो अपने पेरेंट्स को साथ नहीं रखते थे, तो सीनियर्स कैसे इस चीज को अपने बच्चों से मांग रहे हैं कि वो उनके साथ रहें? ये मकाफात-ए-अमल हो रहा है, ये मकाफात-ए-अमल, या मैं अब भी कहूंगी कि इसको मकाफात-ए-अमल ना कहें, अगर सीनियर्स थोड़ा सा एडजस्ट करने की कोशिश करें तो बच्चे बुरे नहीं है, हमारी जनरेशन बहुत अच्छी है, बहुत ज्यादा ख्याल करने वाली जनरेशन है, हमारे बच्चों को तो उन्होंने तो कुछ देखा ही नहीं हुआ, उन्होंने अपने दादा नाना वगैरह नहीं देखे, वो अपने बच्चों से भी इनको हटा लेंगे, लेकिन वो नहीं हटाएंगे। मैंने बहुत फैमिलीज ऐसी देखी हैं जहाँ पर माँ बाप जो हैं वो अपने बहू और बेटों के साथ रहते हैं और बहुत प्यार करते हैं वो अपने बच्चों को, लेकिन उन्होंने एडजस्ट किया, उन्होंने एडजस्ट किया और वो अल्हम्दुलिल्लाह इतने खुश हैं। यहाँ पर अगर मैं 80% लोगों की इस तरह बात करूँगी तो फिर जो 20% लोग हैं वो बेहतरीन लोग हैं, बहुत खुश हैं वो यहाँ पर। और ये देखें, ये जो मैं समझता हूँ कि ज़्यादातर जो आप देखें ना, जैसे आपका बेटा भी है माशाल्लाह जी, जो बच्चे माँ के बड़े करीब होते हैं, बिल्कुल, और माँ के साथ अपने मसाइल जो हैं वो उनके जो माशरती समाजी
वो डिस्कस भी करते हैं, अगर कोई बात होती है तो वो माँ से शेयर करते हैं। तो आप माओ को क्या पैगाम देना चाहती हैं कि वो बच्चों के साथ, देखिए बाप का हो सकता है कि रिजिड हो सकता है उसके अपने मसाइल हों, वो बाहर हमारे पाकिस्तान में जैसे बाहर रहते हैं ज़्यादातर, तो वहाँ आदतें अब चेंज होना, लेकिन माएँ जो हैं जो चूँकि घर पर रहती हैं ज़्यादातर यहाँ पर भी, तो उनको बजाय इसके कि वो टेलीफोन पे वो फ्रेंड्स के साथ और ये वो जो गॉसपिंग, तो ये बच्चों के साथ ज़्यादा जो टाइम दें, तो क्या कहती हैं आप? सर मैं तो अपने एक्सपीरियंस के साथ ज़्यादा बात करती हूँ कि मेरे बच्चों ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है। जब मैं अपने बच्चों के साथ बात करती थी तो जो मेरा बेटा था वो मुझे कहता था, मम्मा मैं आपसे बात कर रहा हूँ लेकिन आपका ध्यान कहीं और है, मुझे देख के बात करें। मैं उसको कहती थी बोला मैं आपको देख के बात करी, कह रहे मुझे पता है कि आप मुझे देख रही हैं लेकिन आप सोच कुछ और रही हैं। बच्चे इतनी अटेंशन मांगते हैं आपसे, और जबकि हम बिल्कुल भी अब हम उतनी अटेंशन नहीं दे रहे, हम उनका खाना देख रहे हैं, पीना देख रहे हैं, उनका रहना सहना देख रहे हैं, उनको सोशल एटिकेट सिखा रहे हैं, लेकिन बच्चों के दिल में कुछ चल रहा है, उन्होंने अपनी माँ से उसी तरह मोहब्बत लेनी है, क्योंकि माँ ही वाहिद हस्ती है जो हर वक्त उनको दे सकती है मोहब्बत, जो कि नहीं दे रहे। बिल्कुल बिल्कुल, जब जितना बच्चा माँ के क्लोज होगा, जितना बच्चा अपने पेरेंट्स के क्लोज होगा, वो उतना ही अच्छा बेहतरीन सिटीजन बनेगा, ह्यूमैनिटेरियन बनेगा, क्योंकि वो उसने एक जो अमल माँ बाप से देने का सीखा है ना, अनकंडीशनल लव, वही वो आगे ट्रांसफर करेगा। अगर हम इस चीज को रोक लेते हैं ना, तो फिर हम अच्छे शहरी नहीं बना सकते। अगर बच्चा अच्छा सिटीजन नहीं बनेगा, बच्चा एक अच्छा इंसान नहीं बनेगा, तो वो माँ बाप की भी क्या इज्जत करेगा, या वो बच्चों के साथ। अब जो आपने इतने मसाइल बताए हैं बुलिंग करने के, बुलिंग कितनी ज्यादा स्कूल में हो रही है, बच्चों को कितना ज्यादा डिप्रेशन है। सर ये बुलिंग वगैरह इसीलिए हो रही है कि वो उनके बैकग्राउंड में ये चीजें चल रही हैं, उनको कहीं ना कहीं से वो ये बात सीख रहे हैं कि ब्रेक पे जाते हैं, यहीं से आप सिलसिला शुरू कीजिएगा। बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे, एक मरतबा फिर ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं आयशा अरशद के साथ। बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे, एक मरतबा फिर आयशा अरशद साहबा के साथ। जी आप बात कर रही थी बच्चों के मुतालिक कि माँ के जो है बड़े करीब होते हैं, और आपके बेटे ने आपसे कहा कि आई टू आई कॉन्टेक्ट होना चाहिए, जी। तो आप सोच कुछ और ही है, क्या कह रहे हैं? जी वो बिल्कुल, बस ये क्योंकि बच्चे जो हैं वो चाहते हैं कि मुकम्मल तौर पे जो माँ है ना वो उनके लिए हो, जब तक, क्योंकि एक इंस्टीट्यूशन है। देखिए अगर आप, अगर माँ पढ़ी लिखी है ना तो आपकी पूरी जनरेशन पढ़ी लिखी हो जाएगी। जी, जी, जी। अगर माँ अक्लमंद है तो फिर तो आपके बच्चे जो हैं वो बहुत ही अच्छे इंसान बनेंगे। अगर आपकी माँ जो है वो ही बच्चों पे तवज्जो नहीं दे रही तो बच्चे तो बन ही जाएंगे। अल्लाह ताला ने हर 70 माओं से ज़्यादा तो अल्लाह ताला प्यार करता है, लेकिन जो उनकी गाइडेंस है ना उसके अंदर बहुत ज़्यादा कमी रह जाएगी। और अगर मतलब गाइडेंस नहीं दे रही है तो कल आप शिकायत ना करें। जी बिल्कुल, कि आप ये सोचें कि आप भी उसकी जिम्मेदार हैं, कि आप माएं ज्यादा जिम्मेदार होती हैं इस बात की। लेकिन बस मैं कभी भी माँ को इतना बुरा इसलिए नहीं कहूंगी कि कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं और सारे सर्कमस्टेंसेस, माँ बुरी हो नहीं सकती, कभी भी बुरी नहीं हो सकती। माँ बुरी नहीं हो सकती, जो अल्लाह ताला ने एक माँ को ऐसी चीज बनाया है कि वो उसके दिल में, उसके वो उसके जिस्म का हिस्सा है ना, जो बच्चा है जो उसके जिस्म का हिस्सा है। बिल्कुल, तो वो हम लोग, मैं सिर्फ यही कहूंगी कि जैसे यहाँ पर बहुत ज्यादा सिंगल मॉम्स हैं, आपने देखा है सिंगल मदर्स का बहुत ज्यादा हो गया है, मैं खुद भी सिंगल मदर हूँ और मैंने बाहर भी, मैंने अपने बच्चों को एक सोशल स्टेटस भी देना है, मैंने अपने बच्चों को खाना भी देना है, पीना भी देना है, वो टाइम भी देना है, लेकिन वही बात है कि बच्चे को 24 आवर्स माँ चाहिए, उसको कोई कंसर्न नहीं है इस बात से कि भाई माँ बाहर क्या काम कर रही है, वो मुझे सोशल स्टेटस दे रही है, मुझे MP बनाने का सोच रही है, मुझे प्रेजिडेंट के साथ खड़ा कर रही है, नहीं। माँ को काम सिर्फ अनकंडीशनल लव देना है अपने बच्चों को, इंसान बनाना है, ताकि उन्होंने ही ये सारी चीजें आगे ट्रांसफर करनी है आपकी सोसाइटी में। अब जैसे बुलिंग हो रही है या कुछ हो रहा है, वो डेफिनेटली 100% अगर आप देखेंगे तो उनके घर में कोई ना कोई ऐसी चीज चल रही होती है जो बच्चा नेगेटिव इम्पैक्ट लेके स्कूल में आता है। बिल्कुल, आप खुद ही सोचिए, हम जब छोटे थे तो हम कहते थे हमारी टीचर आज नाराज है, जरूर लड़ाई हुई होगी। तो ये सारे बच्चे जो हैं ये भी तो सब सीख रहे। बच्चों का जो मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज देखी है, बच्चे कभी भी कहने से नहीं, कभी भी कहने से नहीं मानते, बच्चे देखकर सीखते हैं, बच्चा ऑब्जर्व करता है, ऑब्जर्व करता है। ये मैं कोई प्रोग्राम देख रहा था, वो भुट्टो साहब का एक, तो वो कह रहे थे एक एंकर ने कहा कि भुट्टो साहब हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे चाइना के बच्चों की तरह हों, रशिया के बच्चों की तरह हों,
और वो काम करें, तो भुट्टो साहब ने उनकी तरफ देखा कि वो भी देखते हैं बच्चे चाइना के बाप को बिल्कुल चाइना रशिया के बाप को, तो बच्चा जो है ऑब्जर्व करता है, बच्चा सीखता नहीं है, बच्चा आपको देखता है और वो अपने कंप्यूटर में बिठा लेता है, जी बिल्कुल फीड हो रहा है उनके माइंड में, फीड हो रहा है बिल्कुल। तो वो आप जो कुछ करेंगे, आप जिस तरीके से आप टैकल करेंगे चीजों को, बच्चा भी उसी तरह सीखेगा। जी जी बिल्कुल जी। इसी तरह है। अब देखिए यहाँ पे जिस तरह मदर्स हैं, वो मैंने देखा है बड़ा बहुत काम करती हैं बाहर, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उनकी बेटियां भी बहुत अच्छी हैं, उनके बेटे भी बहुत अच्छे हैं, बहुत काम कर रहे हैं सारे। सिर्फ थोड़ा सा जब भी हमने किसी को कुछ सिखाना होता है तो ज्यादा तवज्जो अपने आप पे देनी चाहिए कि पहले हमें कितना आता है और हमने क्या देना है, क्योंकि हम लोग जब तनकीद ब्राय तनकीद करते हैं ना सर, वो अच्छी चीज़ नहीं है, वो बच्चों के लिए भी अच्छी चीज़ नहीं है। क्योंकि बच्चे जब कंप्यूटर ऑन करते हैं या बच्चे लैपटॉप पे बैठते हैं, आईपैड पे बैठते हैं, बच्चों के पास तो दुनिया की नॉलेज है। आज हमारे पास भी उतनी नॉलेज नहीं है जितनी हमारे बच्चों के फिंगर टिप्स पे, तो हमारे पास तो उतनी नॉलेज नहीं। जब हम उनसे कोई बात करते हैं तो वो पहले इतना आपको वियर्ड सा एक वो देते हैं एटीट्यूड, उसके बाद वो नेट पे देखते हैं और उसे बात बताते हैं कि भैया आपने तो गलत बात बताई है। वही मैं अपने बेटे से बात करता हूँ ना, तो वो जैसे ही कोई बात करता हूँ, कोई बताता हूँ उसको, तो ऐसे बैठा होता है जी, और उसी वक्त मुझे कहता है कि नहीं ये बात नहीं थी, बिल्कुल बात ये थी। हाँ देखिए सर, अब ये बात हमें ना बुरी नहीं लगनी चाहिए, हमें अपने आप को अपडेट करना चाहिए, हमें बिल्कुल, बात करने से पहले बच्चों से थोड़ी सी रिसर्च कर लेनी चाहिए उस चीज के ऊपर। बिल्कुल बिल्कुल। अगर अब आप बच्चे को गलत बात बताएंगे, बच्चे ने तो आपको देखना ही है ना, ऐसे बच्चा वैसा तो नहीं रहा जो हमारे जमाने में टीवी ही नहीं था या कुछ ऐसी चीजें नहीं थी, देखने की इजाजत नहीं थी हमें कुछ भी, अब तो नहीं है। आपने खुद उसको फोन पकड़ाया, आपने एक लाइब्रेरी उनके हाथ में दे दी है, पूरा वर्ल्ड दे दिया, एक ग्लोबल मार्केट है उनके पास। बिल्कुल, तो बिल्कुल। आप हम लोग अगर हम अपने बच्चों के मसाइल की बात करते हैं तो बच्चों को बड़ा फर्क है इस बात का, अगर माँ बाप अपने आप को अपडेट नहीं कर रहे ना, एजुकेट नहीं कर रहे, तो वो अपने बच्चों से किस तरह बात करेंगे। वो बच्चे थोड़े दिनों के बाद तो आपको पता है बोर हो जाते हैं, एक ये बोर होने वाली चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों में, फटाफट वो बोर हो जाते हैं चीज से। तो ज्यादातर बात यही हो रही है कि जो कसूर है, ज्यादातर कसूर तो नहीं कहते, जो हमारा एक माइंड सेटअप है वो चेंज होना चाहिए, वो चेंज होना चाहिए, और हम उस बच्चों के साथ बैठें, बच्चों के मसाइल पे बात करें, और बच्चों कहें कि आप खुल के बात करें, कोई स्कूल में मसला है, कोई कॉलेज में यूनिवर्सिटी में मसला है, कोई उनके किसी के साथ कोई दोस्ती है, आप बात करें प्रॉपर। आप ना पहले आप बच्चों की बात जरूर सुने जी जी। और उनको कभी भी उस वक्त तक ना समझाएं जब तक हम खुद अपने आप को अपडेट नहीं कर लेते। हम कैसे उनको नहीं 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 हर बात पे कहते हैं या आप रॉन्ग हैं, ये ऐसे बच्चों को ना कहें, बच्चों के फ्रेंड्स बन के रहें। बिल्कुल, बिल्कुल। जब आप बच्चों के फ्रेंड्स बन के रहेंगे ना, वो आपसे डिस्कस करेंगे। और मैंने तो 100% मैं बता रही हूँ कि मेरी बेटी और मेरा बेटा जो भी मुझे बात कहते हैं उसके बाद मैं 100% कोशिश करती हूँ कि मैं अपडेट करूँ, फिर भी वो हमेशा उनकी बात है मामा आपको कुछ नहीं आता, भाई मुझे कुछ नहीं आता, इट्स ओके मुझे कुछ नहीं आता, लेकिन मैं ट्राई तो कर रही हूँ ना कि मैं अपने बच्चों के साथ कदम से कदम मिला के चलूं। कोशिश तो आप करना है, क्योंकि कोशिश तो हमने करी, और इससे सर आपके माइंड में यही होना चाहिए कि मैंने कोशिश नहीं की। जी जी जी, कभी नहीं होना चाहिए कि आप गिव अप ना करें, बच्चों पे गिव अप ना करें कभी। आप अपडेट करें अपने आप को। ये जो हमारी जनरेशन आ रही है, एडल्ट्स की जनरेशन है, ये समझ रहे हैं कि हमने बहुत कुछ सीख लिया, लेकिन हमने कुछ भी नहीं सीखा, क्योंकि हमने अब एक नई जनरेशन को आगे बढ़ाना है, परवान चढ़ाना है, तो हमें पहले सब कुछ साथ साथ आना चाहिए, हर चीज़ हमें साथ, हम सीखते जाएंगे बच्चे हमारे साथ साथ रहेंगे। अगर हम पीछे खड़े होकर कह रहे नहीं हमें हमारा बच्चा बात नहीं मानता, देखो जी वो नंबर नहीं लेके आया, वो ये नहीं कर रहा, वो नहीं कर रहा, भाई उसका कोई उसके कोई सेंस तो होगी ना इस बात की, उसके जेन में कुछ चल रहा है ना कि वो क्या बनना चाहता है, वो भी देख रहा है कि इस वक्त ग्लोबल वर्ल्ड किधर जा रहा है। आप उसे एक ही चीज के पीछे लगा रहे हैं, आप इंजीनियर बने, आप डॉक्टर बने। मेरे बड़े भाई जो है ना, उनको फिल्म की डायरेक्शन का बहुत शौक था जी। तो चूंकि मेरे वालिद साहब जो थे वो इंजीनियर थे ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज वा में, तो वो कहते हैं कि नहीं यार तू इंजीनियर ही बनना है। यकीन कीजिएगा वो बन तो गए जी, देखे ना बन तो गए, लेकिन उनको अभी तक स्क्रू ड्राइवर पकड़ना नहीं आता, राइट, और उन्होंने कभी कोशिश भी नहीं की। और वा ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज में जो एक रसाला निकलता था वा कारीगर, तो उसमें वो PRO के ऑफिस में वो चले गए और वहाँ पे वो काम करते रहे। तो उन्होंने मतलब बाज आदमी का जो जहन है ना, आप कहो ये फिल्मा बनानियाँ ये किदा काम है, आपको मालूम है, यू नो बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही है। तो वो शख्स जो था वो क्रिएटिव था। हाँ। उसको हमारे पेरेंट्स ने बांध दिया एक जगह पे
उसने क्योंकि पाकिस्तान में माँ बाप की चलती है सारी बात, तो वो बन गए, लेकिन वो ज़हनी तौर पे वो कभी सेटिस्फाई नहीं हुए और आज तक नहीं हुए। बिल्कुल बिल्कुल जी। ये यहाँ पे अब देखें जी, अगर आप कनाडा आए हैं, लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ है, यहाँ पर बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सब के लिए बहुत ज़्यादा उन्होंने हर चीज़, हर अपॉर्चुनिटी है, लेकिन आपने मेहनत करनी है, हार्डवर्क करना है। अब जब आप हार्डवर्क, आप अपने बच्चों को हार्डवर्क करना सिखाएं और पेशेंस रखना सिखाएं, रिजल्ट्स जो हैं वो हमेशा आप उनको बताएं कि एक्सपेक्टेशन जो है वो आप ना रखें इंसानों से। अगर आप अल्लाह से एक्सपेक्टेशन रखते हैं तो आपके सारे काम हो जाते हैं, क्योंकि अगर आप लोगों से एक्सपेक्टेशन रखते हैं तो उसने तो हो सकता है इंसान भूल गया हो, नहीं कर सकता वो उसी तरह, आपको अप्रिशिएट नहीं कर रहा, या आप उसके पास टाइम नहीं है, या कोई प्रॉब्लम है। तो बच्चों को अगर आप ये सिखाएं, बच्चा तो फिर फौरन एक्सपेक्ट करेगा ना कि अच्छा मेरे पेरेंट्स ने जो है, या मेरी टीचर ने जो है, या मेरे फ्रेंड्स ने जो है मुझे अप्रिशिएट ही नहीं किया, मैंने इतना कुछ किया। उनको एक्सपेक्टेशन जो है वो कम रखें, वो ना रखें एक्सपेक्टेशन, अपने आप से एक्सपेक्टेशन रखें व्हाट दे लर्न एंड व्हाट दे गोना प्रोड्यूस और वो दूसरों के लिए क्या कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है। आयशा, एक क्योंकि आप 2007 से कर रही हैं, मैं बार बार ये कह रहा हूँ 2007 से, कोई ऐसा वाकया किसी तरीके से भी कि आपने जो काम किया हो और आपने कहा कि ये इस काम से बेहतर मैं कर नहीं सकी, एक दफ़ा ऐसा काम आपने किया कि आप चाहती हो कि बार बार मैं इस किस्म के काम करूं? सर, जब हमने 2007 में ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की थी तो मैं थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन आपको देना चाहती हूँ। तो मैंने एक फ्री फूड बैंक अपना बनाया था, फ्री फूड होम बनाया था, उसके बाद मेडिकल डिस्पेंसरी बनाई थी, लेकिन ये हमने इंटरनेशनल उसके ऊपर की थी और पाकिस्तान में बुरेवाला में ये बहुत चला था। 2 साल 2007 में ही मैंने इसको स्टार्ट कर दिया जैसे ही रजिस्टर करवाया था, लेकिन वो कुछ वजहों की वजह से जो है वहाँ पर आप उम्मीद इंटरनेशनल के डायरेक्टर्स को ही हायर कर सकते हैं, वही जाके कर सकते हैं, इस वजह से हमारा वो प्रोजेक्ट जो है वो उन्होंने गवर्नमेंट ने यहाँ पर उसको स्टॉप कर दिया था। अच्छा, कैनेडियन गवर्नमेंट ने। उसके बाद जब मैंने यहाँ पे उनसे बात की तो मुझे कैनेडियन गवर्नमेंट ने ये कहा कि जो उम्मीद इंटरनेशनल इज़ नॉट अ वन मैन शो, यू हैव टू वर्क विद द टीम, यहाँ पे जितने लोग हैं। फिर 2007 में, तो 2005 में आई थी, 2007 में रजिस्टर करने के बाद 2008 में मैंने फिर अपने आप को स्प्रेड किया, यहाँ पर टीम बनाई, हमारे साथ लोग थे, बहुत सारी लेडीज़ हैं। उस वक्त फिर हमने लेडीज़ के लिए भी काम किया, बच्चों के लिए भी काम किया और सीनियर्स के लिए, इसलिए हम उस प्रोजेक्ट की तरफ आ गए कि एक तो बेबी बूमर्स हैं, अब सारा कनाडा में कितने परसेंटेज, ज़्यादा परसेंटेज आपके सीनियर्स की है, और सीनियर्स में भी जो है, मैं अब अगर आपको सही बताऊं तो 65 प्लस जो सीनियर्स हैं, 65 से शुरू हो रहे हैं, भाई वो 80 ईयर्स तक तो उनको सीनियर्स नहीं कहना चाहिए, उनमें बिल्कुल उस तरह ही टैलेंट है, उसी तरह उनमें जान है, उसी तरह वो जो हैं वो सोशलाइज कर रहे हैं, उनको सीनियर्स नहीं कहना चाहिए, टू बी वेरी ऑनेस्ट। अभी ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक पर वापस आते हैं और आपसे पैगाम भी लेते हैं जी, आपका नंबर भी लेते हैं और इसी पे बात करते हैं। ख़वातीन आज़ाद, हमारे साथ रहिएगा, एक मिनट पर फिर ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद दोबारा आयशा अरशद साहिबा के साथ बात करते हैं। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे, एक मर्तबा फिर आयशा अरशद साहबा के साथ। जी बहुत शुक्रिया लगत साहब, आप सारी चीज़ें पूछ रहे हैं, लेकिन मैं भी, मुझे भी अच्छा लग रहा है कि मैं कुछ बताऊं इस बारे में। तो मैंने जिस वक्त सीनियर के साथ काम इसलिए शुरू किया, जब मैंने देखा यहाँ पर कि बहुत सारे इमिग्रेंट्स आए हैं, हमारी लैंग्वेज प्रॉब्लम है, लैंग्वेज बैरियर है, फिर औरतों को गाड़ियाँ नहीं चलानी आती, आदमी भी जो वहाँ से आते हैं वो रिटायर्ड होके आ रहे हैं यहाँ पर, जो वो उस तरह मूव नहीं कर सकते, सोशलाइज नहीं कर सकते, उनके फ्रेंड्स नहीं हैं, बच्चों के पास तो इतना टाइम नहीं है कि वो कुछ करें। तो आप कह रहे थे कि आपने सबसे अच्छा काम जो किया, अभी तक बहुत अच्छा काम मुझे तो नहीं पता लगा क्या किया, लेकिन मैंने ये किया कि इस वक्त अराउंड मेरे पास 400 प्लस सीनियर्स हैं हमारे साथ, और वो सारे जो लोग हैं उन्होंने आपस में सोशलाइज करना शुरू किया है, उनकी जो आइसोलेशन है वो कम हुई है, उसकी वजह से जो उनके जो मेडिकल के चक्कर लग रहे थे कि बीमार अकेला आदमी तो बीमार ही होगा, चाहे औरत हो या आदमी हो, जब उनको अटेंशन नहीं मिलेगी, वो लोगों के जो हमारा, हमारी गवर्नमेंट के ऊपर जो बोझ है कि वो हर वक्त हेल्थ कॉन्शियस हो गए, हम बीमार हो गए, वो चीज़ें कम हुई। मैंने गवर्नमेंट के 4 प्रोजेक्ट्स लिखे अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पर आपको पता है
आपकी कोई सिफारिश नहीं होती। मैं जो भी प्रोजेक्ट लिखती थी, अल्लाह का लाख शुक्र है मैंने चार प्रोजेक्ट सीखे, चारों के चारों मुझे फंड हुए, सब सीनियर्स पे मैंने किए, उन्हीं की आइसोलेशन के ऊपर कि वो जो अकेले रह गए हैं उनको किस तरह करें। अब मुझे कोई पार्टीज में अगर नहीं भी बुलाता, लेकिन मेरे सीनियर्स की इतनी पार्टीज और इतने फंक्शन और इतने प्रोग्राम हो रहे हैं, किसी एक सीनियर को किसी कोई प्रॉब्लम पड़ गई, वो सारे लोग एक दूसरे की हेल्प करें। जो नेटवर्किंग की है और जो नेटवर्किंग पे मैंने काम किया है कि वो आपस में एक दूसरे के दोस्त बन जाए। अगर इस किस्म के प्रोग्राम सीनियर्स के होते हैं ना, तो आप हमें भी बताइएगा, हम ये आवाज़ का जो है ये अपना प्रोड्यूसर जाएंगे वहाँ पे, उनको देखेंगे, उनसे बातचीत करेंगे, उनके जो आपने जो कुछ किया आप अल्हम्दुलिल्लाह जी, वही अब देखिए, अब जरा हम 13 साल से काम करें, 13 साल में अगर कोई 80 ईयर्स का था तो अब तो हो गया ना, वो आप खुद ही बताएं 96 ईयर्स के हो गए, 93 ईयर्स के हो गए। अब वो लोग सारे अल्जमर के साथ आ रहे हैं, उनको अल्जमर हो गया है, अभी उनके पेरेंट उनके बच्चे, जो अगर कोई 96 ईयर्स का हो गया तो उसके जो सबसे बड़ा बच्चा है वो भी 80 ईयर्स का तो हो गया ना, 78, वो भी किस तरह उनको उठाएंगे। तो अब ये चीज़ें जो है ना, ये एक ऐसी, मैं एक ऐसी चीज़ में डल गई हूँ जिसमें मुझे खुद समझ नहीं आ रहा कि हम उस वक़्त क्या करेंगे, हम इस कैसे बच्चों को, बड़ों को और बुजुर्गों को एक ऐसी जगह पर लेकर आए कि सब एक दूसरे का ख्याल रखें। बच्चों को जितनी ज्यादा पेरेंट्स की जरूरत है, उससे ज्यादा उनको ग्रैंड पेरेंट्स की जरूरत होती है। अब ये देखें, ये एक ऐसा ग्राफ है जो ऊपर नीचे होगा, जिंदगी के अप्स एंड डाउन आएंगे, लेकिन इसमें हम एक दूसरे को अकेला नहीं छोड़ सकते। आशा, अभी आप जो हमारी कम्युनिटी जो है प्रोग्राम देख रही है, आपके लिए आप कुछ पैगाम देना चाहेंगी? मैं तो सिर्फ यही पैगाम देना चाहूँगी कि हमें जितने भी मसाइल दरपेश हैं वो हमारे घरों से शुरू होते हैं, चाहे वो डिप्रेशन है, चाहे वो खुदकुशी है, चाहे वो सिंगल मॉम्स हैं, सिंगल डैड्स हैं, हमारे बच्चे शादियाँ नहीं कर रहे, वो सारा सारा का सारा जो मसला है वो हमारे घर से शुरू होता है। हमें अपने घर के माहौल को इतना खुशगवार और इतना अच्छा, इतना पायदार और इतना पॉजिटिव बनाना चाहिए कि जो हमारा इम्पैक्ट है वो सब लोगों पर इतना अच्छा पड़े कि कोई भी बच्चा जो है वो अपने आप को अकेला ना समझे, या कोई मदर अपने काम कर रही है घर में तो उसको डिग्रेड ना किया जाए। वो घर का काम 24 आवर्स उसने करना होता है, 8 घंटे की नौकरी जो औरत करके आती है उससे ज़्यादा काम वो जो घर में खातून है वो करती है, और उसको भी उतना ही दर्जा दें ताकि वो आपके बच्चों को अच्छे तरीके से पाल सके। वालिद जो बाहर काम करके आता है सारा दिन, उस आदमी ने पता नहीं क्या क्या देखा होता है, और वो जब घर आता है उसकी आके कोई ना कोई इशू खड़ा किया हुआ होता है, तो वो अपने बच्चों के साथ क्या बात करेगा? जी। वो माहौल को ख़राब ना करें। अगर आपके पेरेंट्स आपके साथ रहते हैं तो उन्होंने जो आपको सिखाया है या जो उन्होंने आपको इतनी आपकी तरबियत की है, वो तरबियत ज़ाया ना करें, उतना सा टाइम अपने पेरेंट्स को भी दें। मैं सिर्फ इतना ही कहूँगी कि मोहब्बत बांटें और मोहब्बत वापस लें। अच्छा, ये आयशा बहुत अच्छा पैगाम है आपने दिया। अगर कुछ लोग आपसे रابطہ रखना चाहते हैं तो आप अपना नंबर भी दीजिएगा और अपनी टाइमिंग बताइए कि किस वक्त आपको फ़ोन किया जा सकता है, ताकि हम चाहते हैं कि देखिए हमारा प्रोग्राम जो होता है, हम कम्युनिटी के लिए काम करते हैं, हम भी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, हम ऐसे लोगों को बुलाते हैं जैसे आप हैं, आप आई हैं, आपने बातें की, हम चाहते हैं कि हम भी कुछ हिस्सा डाल दें जी इस मसले में। तो आप अपना नंबर दीजिए और आप अपना, आपसे कैसे मिला जा सकता है जी, ये हमारे नाज़रीन को बताइए। मेरा नंबर 6472198448 है। मंडे टिल वेंसडे फ्रॉम 9 to 5 आई कैन टेक ऑल द कॉल्स। आजकल जो मेरा नया प्रोजेक्ट है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं सीनियर सिटीजन होम बनाने का। अच्छा। लेकिन वो सीनियर सिटीजन होम इसी तरह बनेगा कि उसमें ये तीनों जनरेशन्स जो हैं ये इकट्ठे होंगे, ये इस तरह आइसोलेट नहीं करना जैसे रिटायरमेंट होम्स हैं, उसमें लोग बहुत रोते हैं, मैं उनसे मिलती हूँ, वो चीज़ नहीं। हमारा काम यही है कि बच्चे, बड़े और बूढ़े तीनों जो हैं, और औरतें, आदमी, सब लोग। तो इसमें अगर किसी कल आज और कल, हाँ जी, कल आज और कल, जी जी बिल्कुल, ये क्योंकि हर आने वाला जो दिन है वो हमें भी आगे ही लेके जा रहा है, पीछे नहीं लेके जा रहा, छोटा सा बच्चा भी बड़ा हो रहा है, और अगर हम सारे मिलकर, ये तीनों जनरेशंस मिलकर काम करेंगी तो ना सिर्फ सोसाइटी अच्छी होगी, ना सिर्फ कनाडा अच्छा होगा, बल्कि पूरी दुनिया जो है उसमें एक अमन आ जाएगा। एक ये जो आपने प्रोजेक्ट शुरू किया, ये
इसकी क्या पेशरफ्त कोई हुई, कब जी से सर शुरू किया इसकी आपने? शुरू किया और इस पे मैं एक्सपेरिमेंट कर रही हूँ। मेरे साथ आजकल सीनियर्स हैं और मैं उनके सारे मसाइल जो हैं वो खुद डील कर रही हूँ। तो ये कैसा क्या चीज़ होगी इतने ये इस तरह होगा कि कोई हम लोग कोई जगह ले रहे हैं जिसमें हमारे जो सीनियर्स हैं वो हमारे साथ रहेंगे, जो सिंगल पेरेंट्स हो गए हुए हैं, जो मतलब अब बच्चे जो हैं वो बहुत बिजी हो गए, उनके पास टाइम नहीं है। अच्छा। तो मैं एक ऐसी जगह बनाना चाहती हूँ कि जो लोग जो आएंगे ना उनकी आपस में इतनी दोस्ती हो कि वो आपस में आराम से बैठ के टाइम गुजार सकें। कुछ उसमें जो सीनियर्स होते हैं, कोई ज़रूरी तो नहीं कि सारे सीनियर्स जितने बीमार होते हैं वो सब अपना काम कर सकते हैं, सोशलाइज करेंगे एक दूसरे के साथ। कुछ मैं चाहती हूँ कि जैसे डे केयर वगैरह होते हैं ना, जैसे पेरेंट्स के बच्चों के मदर्स जो इधर छोड़ते हैं, वो ऐसे वहीं पर डे केयर की फैसिलिटी जरूर होगी सीनियर्स के लिए। सीनियर्स के लिए डे केयर की फैसिलिटी वहां जरूर होगी, लेकिन डे केयर में संभालेंगे कोई और जो डे केयर की टीचर्स होती हैं वो, पर सीनियर्स वहां जरूर होंगे। बिल्कुल, क्योंकि आप जब बच्चों के साथ मिंगल करते हैं ना तो उनकी जो उम्र है वो उनमें उसमें खुशी हम चाहते हैं ऐड करें। बच्चों के साथ मिलकर इंसान को खुशी होती है और वो बच्चे जो होते हैं वो भी देखते हैं कि इंसान उनको प्यार कर रहा है। तो इस तरह की चीज मैं एक बनाना चाहती हूँ। बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। देखें, आप घर में होते हैं, घर से बाहर निकलते हैं, दोस्तों में बैठते हैं। मैं खुद देखें, हम सोशल एनिमल्स हैं। जी जी बिल्कुल ठीक है ना जी। हम जब लोगों में बैठते हैं, बात करते हैं, एक दूसरे के साथ हंसते हैं, खेलते हैं, तो हमारी जो है ना एक रिलैक्सेशन होती है, कैथारसिस हो जाता है ना। हाँ, आपका वो खुश आप, होते हाँ हैं, बिल्कुल एनर्जाइजर हो जाता है सब कुछ। बिल्कुल। तो इस हम ये जो आपका प्रोजेक्ट है, हमसे जो होगा और आप हमारे पास तशरीफ लाया करें और हम इस पर भी ज़्यादा बात करेंगे। सीनियर जो हैं, अगर किसी सीनियर से हमारी बात करानी है आप करा सकती हैं बात। बिल्कुल। देखिए ना, ये सबका एक कम्युनिटी का सारा सबका मिला जुला एक काम होगा। बिल्कुल बिल्कुल। और अब अल्लाह का लाख शुक्र है कि जब मैंने उम्मीद इंटरनेशनल शुरू किया तो बहुत ज़्यादा लोगों ने अपनी छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशंस बनाई, तो वो मुझे तो यही लगता है हमेशा कि दिए से दिया जलाने वाली बात। बिल्कुल बिल्कुल। इसमें कभी भी किसी के साथ कंपटीशन ना करें। नहीं, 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 आपने एक इंसान को, एक ही इंसान को दुनिया में अल्लाह ताला ने कहा है कि अगर आप एक इंसान के लिए भी अच्छा काम कर देते हैं ना, यही बहुत है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आयशा, आपने बड़ी अच्छी बातें की। और हम नाज़रीन से भी ये दरख्वास्त करेंगे कि आयशा अरशद ने अपना नंबर नहीं दिया जी, मैं दोबारा देती हूँ। मेरा नंबर 6472198448। हमारा फेसबुक ग्रुप है इस वक्त, हमारी वेबसाइट नहीं है इस वक्त, हमारा फेसबुक ग्रुप है, उम्मीद के नाम से है फेसबुक पेज भी, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। और उम्मीद का मैं आपको बता दूं कि उम्मीद का जो है एक्रोनिम है वो है अनमैच्ड मूवमेंट फॉर द इम्प्रूवमेंट ऑफ डिसएडवांटेज्ड। ओके, थैंक यू वेरी मच। ख़वातीन और हज़रात, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे। आपकी मोहब्बतों और चाहतों के साथ लियाकत नवाज़ मलिक आज का तबसा इजाज़त चाहता है। हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद, कनाडा पाइंदाबाद।